बेजान पंछियों को दाना खिलाना चाहिए, पानी पिलाना चाहिए। इंसान बोलकर खाना माँग सकता है, लेकिन बेजान पंछी माँगते नहीं, इसलिए इनको विशेष ध्यान देना चाहिए। इस झुलसती धूप में, गर्मी में भी ध्यान देना चाहिए। कोई भी पंछी हो, उसका ध्यान अवश्य रखना चाहिए। बेजान पंछियों को दाना खिलाने से पुण्य की प्राप्ति होती है। साथ ही साथ मन को हार्दिक सुकून मिलता है।